नमस्कार, मैं हूँ योगी नित्य। कुछ लोग कहते हैं कि मैंने खांसी की दवाई खाई और मेरे को सूट ही नहीं करती है कोई भी आयुर्वेदिक दवाई। आखिर में फिर मुझे जा कर के एंटीबायोटिक लेने पड़ते हैं। और मैंने उनको पूछा कि क्या आपको प्रॉब्लम आती है दवाई से, क्यों सूट नहीं करती है। वो बोले मैं दवाई लेता हूँ, मेरा गला पक जाता है, मेरी जीभ पक जाती है। फिर मैंने उनको बताया कि आप पूछा पहले कि आप दवाई कैसे लेते हो, तो उन्होंने बोला कि ऐसे 2 चम्मच फटाफट दवाई मैं गटक लेता हूँ, या दिन में 2-3 बार दवाई ऐसे फटाफट गटक लेते हैं। तो मैंने उनको बोला क्यों गटक लेते हो, बोले वो कड़वी होती है इसलिए मैं गटक लेती हूँ। तो एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि खांसी की दवाई कभी भी तुरंत नहीं अंदर खा लेना। अगर आपने ऐसा किया, मेरे को लोग बोलते हैं ये खांसी की गोली है आयुर्वेदिक, इसको चूसने के लिए आप दे रहे हो, ये तो बहुत कड़वी है, हम इसको पानी से ले लें। अगर आप ऐसा करोगे आयुर्वेद की दवाइयों के साथ, तो आप समझ लीजिए कि आयुर्वेद की जो गोलियां हैं या जो भी ये औषधियां हैं, इनको हम मिला करके शहद में या किसी चीज़ में हम, या पानी, गर्म पानी में हम धीरे धीरे पीने को बोलते हैं, धीरे धीरे चाटने को बोलते हैं। क्यों? क्योंकि अगर आप धीरे धीरे लेंगे तो वो गले में लगती हुई जाएगी। पहले तो एक गर्म पानी पी के गला साफ होना चाहिए। गले में रोटी अटकी हुई है, ऊपर से आप खांसी की दवाई पी रहे हो, वो भी बेनिफिट नहीं करेगी। गला गर्म पानी से साफ हुआ, उसके बाद आप दवाई लें। और उसके साथ साथ ये भी ध्यान रखें कि धीरे धीरे लेनी है। अगर तेज ले लेते हैं गले पे वो लगेगी नहीं, जल्दी जल्दी खा लेते हैं तो गले में ज़्यादा टाइम वो टिकेगी नहीं और वो तुरंत पेट में चली जाएगी। एक चीज़ ध्यान रखना, पेट में जब दवाई चली जाती है खांसी की, फिर वो गले के लिए इतना बेनिफिट नहीं करती। वो सिर्फ इतना कर सकती है कि आपकी बॉडी में थोड़ी हीट बढ़ा देगी, जिससे कि बलगम कफ सूख जाए, बॉडी में हीट बढ़ा सकती है। और अगर ऐसे ही आप रोज गोली पानी से फांकने लग जाएंगे खांसी की आयुर्वेदिक, या फिर दवाइयाँ जल्दी जल्दी खांसी की खाएंगे, तो होगा ये कि आप दवाई से पित्त बढ़ा लेंगे, गर्मी बढ़ा लेंगे, छाले पड़ जाएंगे, मुंह पक जाएगा, पर खांसी ठीक नहीं होगी। फिर वो बिगड़ा सा एक रूप बन जाता है प्रॉब्लम का। ये चीज़ ध्यान रखें। जिनको फिर भी कोई दवाई सूट नहीं करती खांसी आदि की, कोई भी दवाई लेने से, तो मुलेठी उबाल उबाल के थोड़ी पीनी शुरू कर दें। उससे गला पका हुआ पहले नॉर्मल होगा, फिर धीरे धीरे कफ नीचे, मल के साथ कफ निकलेगा। और रही बात खांसी आदि की, तो अगली वीडियो में मैं बताऊंगा कि खांसी के लिए हम गोलियां लेते हैं जो आयुर्वेदिक बाजार की बनी, एक खादिर आदि बटी है, एक लवंग आदि बटी है। उसमें बड़ी कंफ्यूजन है लोगों को कि कौन सी गोली मेरे लिए बेस्ट है, कि मैं क्योंकि इतने शहद घोल के, ये चीज़ें घोल के मैं नहीं ले सकता, मैं काम करने वाला व्यक्ति हूँ, मैं सारा दिन टूर पे रहता हूँ। तो हाँ, मैंने समझा कि आप लोगों को ऐसी चीज़ों की ज़रूरत होगी जो आप अपने बैग में, अपने साथ में ले जा सकें, ताकि आप दिन में ये यूज़ कर सकें। तो वो भी मैं अगले सेशन में बताऊंगा। फिलहाल इतना कह दूं कि ये खांसी की दवाई धीरे लेनी है, रिपीट कर रहा हूँ। और अगर पेट में चली जाती है सीधी डायरेक्ट, तो ये गर्मी कर जाएगी, बजाय इसके कि आपको फ़ायदा करे। और आखिरी बात जो ज़रूरी लगी मुझे, ये कि खांसी की दवाई लगातार इकट्ठी ही खा लेनी होती, कि ये 2 गोलियां दी हैं वैद्य ने, तो दोनों गोलियां ऊपर ऊपर से डाल के फटाफट में चूस के ख़त्म करो। नहीं, ऐसा नहीं करना है। ये कई बार करते हैं लोग, क्या कि पीने वाला सिर्फ पी लिया, ऊपर से फटाफट गोली चूस ली। ये बिल्कुल अपने ये गलत मेथड है खांसी की दवाई लेने का। सही मेथड क्या है खांसी की दवाई लेने का? खांसी की दवाई की डोज तोड़ तोड़ करके दिन में 4-5 बार दी जाती है। चाहे एक ही तरह की दवाई आप 4-5 बार लें, या फिर अलग अलग तरह की दवाई लें, वो अलग विषय है। लेकिन खांसी की दवाई इकट्ठी नहीं देनी होती, धीरे धीरे 4-5 बार दिन में जाएगी तो ही असर करेगी। इकट्ठी दवाई एक ही बार ले ली तो वो गर्मी बढ़ा देगी, आपका पित्त बढ़ जाएगा, गर्मी बाइल बढ़ जाएगा, ना कि खांसी ठीक होगी। ये चीज़ें ध्यान में रखने वाली होती है। लोग इसी चीज़ों को अवॉइड करते हैं, फिर कहते हैं कि मेरी खांसी ठीक नहीं हुई। विटामिन सी ज़्यादा लें। कई लोग कहते हैं मैं नींबू बंद कर दूँ, मेरी खट्टी चीज़ों से खांसी होती है। गर्म पानी में नींबू डाल के, शहद डाल के ज़रूर लें खांसी है तो। वो अलग बात है, बहुत ज़्यादा बिगड़ी हुई खांसी में नींबू नहीं सूट करता, तो फिर हम खांसी के लिए विटामिन सी की गोलियां ही दे देते हैं। तो उस स्थिति में भी, क्योंकि विटामिन सी जाना बहुत जरूरी है, कफ, बलगम, खांसी तभी ठीक होगी जब आपके अंदर बॉडी में विटामिन सी पूरा होगा। एक खास बात कि खांसी की दवाई खाली पेट ना लिया करें। लोग उठते ही सवेरे खांसी की दवाइयाँ गटागट खानी शुरू कर देते हैं, खाली पेट। हालांकि बुराई नहीं है खांसी की दवाई खाली पेट लेना, लेकिन खाली पेट वो पेट में अंदर चली जाती है जब, तो खाया आपने पहले कुछ होता नहीं, तो पेट में जाकर के एकदम गर्मी पैदा करती है खांसी की दवाई। तो उससे भी आपकी गला पकना या गर्मी पड़ जाना, एकदम भूख लगनी बंद हो जाना, ऐसा हो सकता है। गर्मी डाल देती है शरीर में खांसी की दवाई। इसलिए खाली पेट अगर खांसी की दवाई लेनी है तो गर्म पानी पियो, मुलेठी उबाल के पियो,
बाकी जो आपने दवाइयाँ लेनी है घंटे घंटे के अंतराल पर खाने के बाद लें, ताकि उसको उसके बाद पता हो कि आपने गोली चूसी है या आपने दवाई ली है तो उसके बाद मैंने घंटा कुछ लेना नहीं है। तो उस स्थिति में आप लें खांसी की दवाई, ना कि खाली पेट उठते ही दवाइयाँ लेनी शुरू कर दी या खाना खाने से पहले लेनी शुरू कर दी। खाली पेट खांसी की दवाइयाँ नुकसान करती हैं। खांसी के विषय में, पुरानी खांसी के विषय में, जिनकी खांसी ठीक नहीं होती, कई बार गर्भावस्था में खांसी होती है, उस स्थिति में हम कौन सी दवाइयाँ लें कि हमें नुकसान भी ना हो, उस पर भी मैं बहुत जल्द चर्चा करूँगा। आज फिलहाल इतना ही। नमस्कार।